बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खुश होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपको ऐसे ही खुश रखें, खैरियत से रखें और आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें। गाइस, आज की इस वीडियो में आप लोगों को हम बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही स्टाइलिश और बेहतरीन डिज़ाइन दिखाएँगे। फैंसी सैंडल्स के बहुत ही खूबसूरत से आपको फैंसी सैंडल्स के डिफरेंट टाइप के डिज़ाइन दिखाए जाएंगे, खूबसूरत से कलर्स में, कलर कॉम्बिनेशन में, खूबसूरत से डिज़ाइंस में। आपको चंकी हील्स में, पेंसिल्स हील्स में, आपको लो हील्स में भी दिखाई जाएंगी। आपको बहुत ही खूबसूरत और बेहतरीन से कलेक्शन दिखाई जाएगी शूज़ की आज की वीडियो में, डिफरेंट टाइप के ड्रेसेस के साथ कैरी करने के लिए। उम्मीद है कि हमारे व्यूवर्स को वीडियो पसंद आएगी और आप इससे आइडियाज़ कैरी कर सकेंगे। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा वीडियो आपको कैसी लगी, ताकि हम आपको मज़ीद बेहतरीन और ख़ूबसूरत से वीडियोस दिखा सकें आपकी पसंद के मुताबिक। हमारी कोशिश होती है कि हम अपने व्यूवर्स को बहुत ही खूबसूरत वीडियोस दिखाएं, डिफरेंट टाइप के डिज़ाइंस दिखाएं, बेहतरीन से आइडियाज़ दिखाएं। तो हमें फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा और मज़ीद बेहतरीन से वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल के साथ टच में रहिएगा। आपको इस चैनल पर प्लस साइज, स्लिम फिट, मदर ऑफ ब्राइड, ओवर 40 वुमेन्स और टीनेजर्स के लिए डिफरेंट टाइप की कलेक्शन दिखाई जाएगी, जिनमें आपको ड्रेसेस भी दिखाए जाएंगे, शूज़ और हैंडबैग्स भी दिखाए जाएंगे। इसके अलावा आपको लेटेस्ट डिज़ाइन में ज्वेलरी दिखाई जाएगी। आपको क्रोशेट में बहुत बेहतरीन कलेक्शन दिखाई जाएंगी, ड्रेसेस की, शॉल्स की, हैंडबैग्स की। इसके अलावा कलर कॉम्बिनेशन के आइडियाज़ और एम्ब्रॉयडर्ड कलेक्शंस भी दिखाई जाएंगे आप लोगों को। तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और आने वाले मज़ीद लेटेस्ट आइडियाज़ और लेटेस्ट वीडियोज़ भी देखते रहिए, आपको हमेशा अवेलेबल रहेंगी। इसके अलावा व्यूअर्स, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा वीडियो आपको कैसी लगी और इस वीडियो को अपने रिलेटेड लोगों से शेयर कीजिएगा, ताकि आपसे रिलेटेड लोग भी इस चैनल पर आएँ और डिफरेंट टाइप के कलेक्शन देखें और आइडियाज़ कैरी करें। अगर आपके कोई सजेशन हो हमारे लिए या फिर आप अपनी पसंद के मुताबिक को वीडियो देखना चाहें तो आप अपने आइडियाज़ और अपने सजेशंस भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। हम नेक्स्ट वीडियोस आपकी डिमांड के मुताबिक बनाने की कोशिश करेंगे। इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगी नेक्स्ट वीडियोस भी। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आ रही होगी, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो को अपने रिलेटेड लोगों से शेयर करना नहीं भूलिएगा। इसके अलावा व्यूअर्स, अगर आप इस कलेक्शन को परचेज़ करना चाहें तो आप इन्हें फ्लोरिडा से आसानी परचेज़ कर सकते हैं। आपको डिफरेंट डिज़ाइंस में बेहतरीन कलेक्शन मिलेगी, बहुत ही बेहतरीन डिज़ाइंस मिलेंगे। तो आप इसी तरह हमारे चैनल के साथ टच में रहिएगा, फैशन से रिलेटेड वीडियोस देखते रहिएगा।